हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल एसएससी प्लैनेट पे। तो आज हम जो ट्रिपल एससी ने रिजल्ट डिक्लेयर किया 4 फरवरी 2020 को, और जो कैंडिडेट्स टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं उन्हीं के लिए एक लेटेस्ट अपडेट लेके आए हैं। तो गाइस, जितने भी स्टूडेंट्स इस टाइम तैयारी कर रहे हैं उन सभी के माइंड में ये बात है कि हमारा टाइपिंग टेस्ट कब होगा। जो नोटिफिकेशन इन्होंने मेंशन किया रिजल्ट का, उसमें ये दिखाया गया कि हम मार्च और अप्रैल में लेंगे, तो हम बताएंगे आपका एग्जैक्ट कब होगा। तो इससे पहले हम ये जानते हैं कि लास्ट टाइम जो रिजल्ट डिक्लेयर हुआ था वो कब हुआ था। 2017 में ये वैकेंसी, एज यू नो, हमारा एग्जाम हुआ बैच 2017। तो उसमें इन्होंने 1 जून 2017 को रिजल्ट डिक्लेयर किया और कैंडिडेट्स को टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया। उस टाइम ट्रिपल एससी ने जस्ट 36 डेज का टाइम दिया था और कैंडिडेट्स को 7 से 8 जुलाई को टाइपिंग के लिए बुला लिया था। तो गाइस, अगर मैं वही सिनेरियो इस टाइम इस वाली वैकेंसी पे लगा देता हूं, तो आपका जो रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है वो 4 फरवरी 2020 को हुआ है, और 36 डेज इसमें अगर हम जोड़ देते हैं तो 12 से 15 मार्च को आपका टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा। क्यों हमें 3 दिन इसलिए लिए? इस बार नंबर ऑफ कैंडिडेट्स ज़्यादा हैं। इस बार 2957 कैंडिडेट्स हैं, तो 3 दिन टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करने में ट्रिपल एससी को लग जाएगा। अब गाइस, बात करते हैं एग्जैक्ट डेट क्या रहने वाली है। क्योंकि इन्होंने नोटिफिकेशन में आपको अप्रैल का भी ऑप्शन दिया है, तो मोस्ट प्रोबेबली जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा वो फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल होगा। और अगर फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल होता है तो स्टिल यू हैव 48 टू 50 डेज, जो कि इनफ टाइम है आपकी टाइपिंग स्पीड को इम्प्रूव करने के लिए। गाइस, मैं इस चीज़ पे काफ़ी फोकस करता हूँ, फोर्स डालूंगा इस बात पे कि इस एग्ज़ाम में जो गाइस का सिलेक्शन है वो आपके मेरिट लिस्ट के साथ साथ आपकी टाइपिंग स्पीड पे भी जाता है। टाइपिंग स्पीड बहुत से कैंडिडेट्स नहीं निकाल पाते हैं। तो मेरे जितने भी भाई, जितने भी फ्रेंड्स इस टेस्ट को पास करके आए हैं और ये सोच रहे हैं कि हमारे मार्क्स कम आए, हमारा सिलेक्शन नहीं होगा, तो ऐसी बातें माइंड से निकाल कर पूरी तैयारी के साथ टाइपिंग स्पीड को इम्प्रूव कीजिए। होप आपका सिलेक्शन डेफिनेटली होगा। और गाइस, इस टॉपिक पे मैं कंस्टेंट वीडियो बनाऊंगा। कैसे तैयारी करें, कितनी कट ऑफ रहने वाली है, कैटेगरी वाइज कितनी कट ऑफ जाएगी, डेफिनेटली मैं आपको एनालिसिस करके बताऊंगा। तो गाइस, आप सभी जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ डेली फॉलो कीजिए, वीडियोस को देखिए। और किसी भी तरीके का कोई भी क्वेश्चन हो तो जस्ट अपने कमेंट बॉक्स में जाए, टाइप करें, मैं आपको इंस्टेंट रिप्लाई करूंगा। कोई भी इस वैकेंसी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आप मुझसे पूछ सकते हैं। होप यू एंजॉय द वीडियो और ऐसे ही हमारे साथ जुड़ते रहिए। थैंक यू। जय हिंद।